अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी टिप बताने वाला हूं जो आपकी गाड़ी की ब्रेक आवाज़ हमेशा के लिए ख़त्म कर देगी। जब भी आप फ्रंट ब्रेक पैड चेंज करें तो साथ में लाजमी इसका फ्रंट रूटर चेक करें कि इसके अंदर स्क्रैच है, लकीरें हैं, या टूल लगाएं या इसको चेंज करें। और रियर शू या डिस्क पैड लेदर शू लाजमी चेक करें। अक्सर फ्रंट नए होते हैं लेकिन रियर बिल्कुल एंड पर होते हैं, इसलिए ब्रेक बैक से आवाज़ आती है। और हाँ, ब्रेक सर्विस करते वक्त फ्रंट रियर रूटर स्लाइड पिन ज़रूर चेक करें। ऐसे करने से आवाज़ ख़त्म और ब्रेक परफॉर्मेंस बेहतरीन हो जाएगी। अगर ये टिप पसंद आई तो वीडियो लाइक करें और चैनल